हवाई अड्डे किसे कहते हैं? वह स्थान जहाँ हवाई जहाज या हेलीकॉप्टर आके उतरते हैं या उड़ान भरते हैं हवाई अड्डा कहलाते हैं। बहुत अच्छा। पत्तन या बंदरगाह किसे कहते हैं? समुद्र तट का वह स्थान जहाँ पानी के जहाज आकर खड़ा होता है और यात्री व माल उतारता चढ़ाता है पत्तन कहलाता है। वेरी गुड, बहुत अच्छा। भारत में पहली रेलगाड़ी कब, कहाँ तक और कितने किलोमीटर तक चलाई गई? भारत में पहली रेलगाड़ी सन 1853 में मुंबई से थाने तक 34 किलोमीटर लंबे मार्ग पर चलाई गई थी। बहुत अच्छा।